एक दिन एक छोटी सी गली के कोने में रहता था ग्रीन टोहता। हाँ, वही रियलिस्टिक हरा पैरट जो गूगल भी यूज करता था। सुबह जब बच्चे स्कूल जा रहे थे ना तोहती ने डिसाइड किया कि वो भी स्कूल जाएगा। लेकिन एक प्रॉब्लम थी, यूनिफॉर्म उसके पास नहीं थी। अरे अगर यूनिफॉर्म नहीं होगी तो टीचर मुझे गड्ढा बना देगा। तोता छुप कर एक बच्चे का बग ले गया और जब बेल बजी तोहते ने बग के अंदर से जोर से चिल्लाया, प्रेजेंट मिसेस। पूरी क्लास हंसी से हिल गई। टीचर हैरान, बच्चा पागल हो गया। कौन बोला? मैं तोता सर, आज इंग्लिश सीखने आया हूँ। टीचर का चेहरा देखने लायक था। लगता था जैसे उसने पहली दफा बोलता हुआ पैरट देखा हो। तोते ने ब्लैक बोर्ड पर लिखना स्टार्ट किया। अपनी चोंच से लिखा, आई एम पैरट नॉट स्टूडेंट। टीचर सीधा बेहोश। बच्चे जोर जोर से चिल्लाए, तोता भाई जिंदाबाद। प्रिंसिपल भाग कर आया। तोता उड़कर छत पर गया और बोला, मुझे नंबर दो वरना नेक्स्ट पीरियड में मैं साइंस पढ़ाऊंगा। पूरा स्कूल हंसी से हिल गया और तब से सबने कहना शुरू कर दिया, प्रोफेसर तोहता। तो बच्चों सीख ये है कि अगर दिल करे सीखने का तो पैरट भी टीचर बन सकता है।